एक बंदर को पकड़ने के लिए सबसे आसान तरीका जानते हैं? एक संकरे मुंह वाले जार में मूंगफली डाल दीजिए। बंदर मुट्ठी भरकर मूंगफली पकड़ लेता है, लेकिन मुट्ठी बंद होने के कारण हाथ बाहर नहीं निकल पाता। वो मूंगफली छोड़ना नहीं चाहता और पकड़ा जाता है। हम भी छोटी छोटी चीज़ों को पकड़कर बैठे रहते हैं। एक खराब नौकरी, एक टॉक्सिक रिश्ता या पुरानी गलती। हम इसलिए नहीं हारते कि हमारे पास रास्ते नहीं है, बल्कि इसलिए हारते हैं क्योंकि हम पुरानी मूंगफली को छोड़ना नहीं चाहते। याद रखिए, नया मौका तभी हाथ में आएगा जब आप पुराना बोझ जमीन पर रखेंगे। क्या छोड़ना है ये जानना, क्या पकड़ना है इससे ज़्यादा जरूरी है।